हेलो एवरीवन, वेलकम टू ब्लेंडिंग फ्लेवर्स। आज हम बनाने वाले हैं दो तरह की राब। सबसे पहले हम बनाएंगे गोंद वाली राब और फिर हम बनाएंगे गेहूं के आटे वाली राब। ये मोस्टली विंटर्स में बनाई जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। सबसे पहले हम बना रहे हैं गोंद वाली राब। गोंद वाली राब बनाने के लिए हम लेंगे एक पैन में 2 टेबलस्पून जितना घी, फिर उसमें डालेंगे 2 टेबलस्पून जितना गोंद हमने पाउडर फॉर्म में लिया है। फिर उसे ठीक से मिक्स कर लेंगे। हमने पाउडर फॉर्म में लिया है इसलिए इस तरह से चिपक गया है, पर जैसे ही हम पानी डालेंगे ये अपने आप मेल्ट हो जाएगा। और हमने गुनगुना पानी कर लिया था 1.5 कप जितना, वो अब हम इसमें डाल देंगे। जैसे ही पानी उबलेगा अपने आप गोंद मेल्ट हो जाएगा प्रॉपरली, इस तरह से नहीं रहेगा। तो आप देख सकते हैं मेल्ट होना शुरू हो गया है। जब तक मेल्ट हो तब तक पकाना है। जब मेल्ट हो जाए तो इस स्टेज पे 1 टेबलस्पून जितना गंठोड़ा पाउडर डालेंगे, फिर उसे ठीक से मिक्स करेंगे। और 2 टेबलस्पून जितना सौंठ पाउडर की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। फिर उसे ठीक से मिक्स कर लेना है। और ये बहुत ही टेस्टी लगता है और साथ में हेल्दी भी है। फिर हम डालेंगे थोड़ा सा खसखस और थोड़े से बादाम और पिस्ता जिसे हमने फाइनली चॉप कर लिया है। और लास्ट में डालेंगे अप्रॉक्सीमेटली 50 ग्राम जितना गुड़ भी बहुत ही हेल्दी होता है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिए। तो तैयार है हमारी गोंद वाली राब, है ना बहुत ही इजी। अब हम गेहूं के आटे की राब बना रहे हैं। उसके लिए हम लेंगे अप्रॉक्सीमेटली 3 टेबलस्पून जितना घी, फिर उसे मेल्ट होने देंगे। उसके बाद डालेंगे 2 टेबलस्पून जितना गेहूं का बारीक वाला आटा, फिर उसे प्रॉपरली सेक लेना है। गोल्डन ब्राउन हो जाए और थोड़ी सी आटे की स्मेल आना शुरू हो जाए तब तक पकाना है। और जैसे ही आटा सिक जाए उसके बाद हम गैस ऑफ कर देंगे। गैस ऑफ करके हम डालेंगे 1 टेबलस्पून जितना गंठोड़ा पाउडर, 2 टेबलस्पून जितना सूंठ पाउडर और प्रॉपरली आटे के साथ मिक्स कर लेंगे। और आटे के साथ प्रॉपरली मिक्स हो जाए उसके बाद हम डालेंगे 1.5 कप जितना गुनगुना पानी। उसके बाद हम गैस फिर से ऑन करेंगे और ठीक से मिक्स कर लेंगे। हमने जो दोनों राब बनाई है वो अप्रॉक्सीमेटली 4 लोगों के लिए बनती है। फिर डालेंगे अप्रॉक्सीमेटली 50 ग्राम गुड़, थोड़ा से खसखस, फिर डालेंगे बारीक कटे हुए पिस्ता और बादाम और प्रॉपरली मिक्स करके पकाएंगे जब तक कंसिस्टेंसी थिक ना हो जाए। मोस्टली राब सर्दी में ही बनाई जाती है। इट इज़ टेस्टी एंड हेल्दी, सो प्लीज़ ट्राई द रेसिपी। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारी चैनल ब्लेंडिंग फ्लेवर्स को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।